Hello, dear friends. How are you? I hope you are all doing well. I want to talk about the second phonics sound video. कल मैंने पहली वीडियो बनाई थी फोनिक्स साउंड की और आज उसकी ये दूसरी वीडियो है। तो चलिए बिना समय बर्बाद किए शुरू करते हैं। देखिए मैंने लिखा हुआ है व्हाट इज द फोनिक्स साउंड ऑफ द लेटर ए। एक एक कितने फोनिक साउंड होते हैं इस पर चर्चा करेंगे। तो ए के फोनिक साउंड में पहला साउंड आपका आता है, लगभग 6 या 7 फोनिक साउंड होते हैं ए के। तो पहला साउंड जो आता है वो है साउंड ए। साउंड ए, अब इसको समझते हैं कैसे। ऐसे वर्ड हम लिखेंगे जिसमें ए का प्रोनाउंसिएशन ए होगा। और तो चलिए शुरू करते हैं। पहला आपका, जैसे हमने लिखा यहाँ पे केक, CAKE, केक। अब यहाँ पे सी का फोनिक साउंड का होगा और ए का ए होगा। इसको समझिए, का में ए अगर मिला देंगे तो दोनों मिलके हो जाएगा के, इसीलिए इसको केक पढ़ा जाता है, CAKE, केक। तो यहाँ पे ए के फोनिक साउंड को आपको पकड़ना है। देखिए MAKE, इसी के आधार पे MAKE, एम का होता है फोनिक साउंड म, ए मिला देंगे MA क्या हो जाएगा मे, MAKE मेक। म में ए मिलाएंगे क्या हो जाएगा, मे हो जाएगा, MAKE मेक। इसी आधार पे आपका देख लीजिए TAKE टेक हो जाएगा, NAME क्या हो जाएगा नेम, GAME क्या पढ़ेंगे इसको, जी का फोनिक साउंड ग, GAME गेम, SAME सेम, FAME फेम, PAGE पेज, LAKE लेक, GATE गेट। ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं जिसका प्रैक्टिस आप कर सकते हो। BAKE बेक, CAME केम, FAKE फेक, SAFE सेफ, CAGE केज, DATE डेट और RAIN रेन। तो इस तरीके से जो भी वर्ड रहेगा उसमें हमें ए का साउंड निकालना है। चलिए अब सेकंड साउंड की बात करते हैं। सेकंड साउंड आपका है ए। सेकंड साउंड, ये दूसरे साउंड की बात हो रही है। लेटर ए का सेकंड फोनिक साउंड ए। अब देखिए CAT, अब यहां पर सी का साउंड, सी का फोनिक साउंड का और ए का फोनिक साउंड यहां पे ए। तो ए जब इसको मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, कै, कै हो जाएगा। और टी का क्या हो जाएगा, ट, क्या हो जाएगा कैट। ऐसे ही BAT, बी का फोनिक साउंड ब होता है, ए का यहां पर फोनिक साउंड ए, ब में ए मिला देंगे हो जाएगा बै, ब में
ए मिलाएंगे बै और टी का ट, बैट। ऐसे देख लीजिए RAT रैट, HAT हैट, BAG बैग। ऐसे आपको बहुत सारे वर्ड मिलेंगे जिसका प्रैक्टिस कुछ मैं लिख दे रहा हूँ, कुछ आप अपने मन से लिखकर इसका अभ्यास करिएगा, इसकी प्रैक्टिस करिएगा। कैप, CAP कैप, MAP मैप, MAN मैन, FAN फैन, JAM जैम, BAD बैड, DAD डैड, TAP टैप, WAG वैग, NAP नैप। इस तरीके से आपका ये ए का साउंड होगा, फोनिक साउंड, ए का फोनिक साउंड ए। अब बात करते हैं तीसरे साउंड की, ए का थर्ड फोनिक साउंड। ए का थर्ड फोनिक साउंड, तीसरा साउंड आपका होगा अ साउंड, अ। इसमें हमें जहां भी ए लिखा होगा उसका साउंड अ निकालना है। जैसे ABOUT अबाउट, इसको अबाउट नहीं पढ़ेंगे, ए नहीं बोलेंगे, अ बोलेंगे, अबाउट। ABOVE अबव, AROUND अराउंड, AWAY अवे, AGAIN अगेन, अ बोलना है। AGO अगो, ALONE अलोन, ALONG along, ALLOW अलाउ। इस तरीके से बहुत सारे वर्ड हैं। APART अपार्ट, ADOPT अडाप्ट, AGREE अग्री, AFRAID अफ्रेड, ATTACK अटैक, ATTEND अटेंड, ARRANGE अरेंज, AMOUNT अमाउंट, AMAZING अमेजिंग, AMERICA अमेरिका। इस तरीके से है आपका। चलिए अब बात करते हैं चौथे साउंड की। चौथा साउंड है आपका आ साउंड। एग्जाम्पल, ARM। अब यहां पे आ निकालना है, आ साउंड निकालना है। ए का आर्म, ART आर्ट, CAR कार, CARD कार्ड, CART कार्ट, FARM फार्म, FAR फार, PARK पार्क, BARK बार्क, DARK डार्क, HARD
हार्ड, HARM, हार्म, MARK, मार्क, MARCH, मार्च, STAR, स्टार, SMART, स्मार्ट, CLASS, क्लास, GRASS, ग्रास, FATHER, फादर। ऐसे आपको बहुत सारे वर्ड मिल जाएंगे। इस तरीके से आपको अभ्यास करना है। चलिए बात करते हैं अगले साउंड की। ये आपका चौथा साउंड था। अब बात करते हैं पांचवें साउंड की। आ साउंड, उस आ में और इस आ में अंतर है केवल 4 बिंदु का, और बोलने के थोड़ा सा तरीके में डिफरेंस हो जाएगा। वाटर, WATER, वाटर, देखिए ऐसे लिखते हैं वाटर। वाश, WASH, वाश, WATCH, वाच, WANT, वांट, WHAT, व्हाट, SWAN, स्वान, QUALITY, क्वालिटी, QUARREL, क्वारेल, WALLET, वॉलेट। इस तरीके से आपको इसका साउंड निकालना है। और एक साउंड आपका है छठवां, एयर साउंड। एयर साउंड, अब ये कैसे निकलेगा एयर साउंड? देखिए CARE, यहां पे एस ए लगा हुआ है। ए का साउंड निकालना है हमें एयर। क्या हो जाएगा? केयर, SHARE, क्या हो जाएगा बताइए? शेयर, DARE, डेयर, FARE, फेयर, RARE, रेयर, HAIR, हेयर, PAIR, पेयर, STAIRS, स्टेयर्स। इस तरीके से आपको इसका साउंड निकालना है। और एक लास्ट है इसका, कहीं कहीं ई का साउंड भी निकलता है। सातवां साउंड ई। जैसे मैं एक बता देता हूं आपको, प्रैक्टिस, PRACTICE, इसको पढ़ते हैं प्रैक्टिस। देखिए यहां पे आई लगा, प्रैक्टिस, PRACTICE, प्रैक्टिस, PRIVATE, प्राइवेट। अब देखिए यहां पे आपका ये लगा हुआ है प्रैक्टिस, प्राइवेट, PRIVATE, प्राइवेट। अब यहां पे ए है, इसको बोलना है क्या, पढ़ना है प्राइवेट। कुछ लोग प्राइवेट भी बोलते हैं, वो भी चलन में है। लैंग्वेज, मैरिज, देखिए MARRIAGE, यहां पे मैरिज, मैरिज पढ़ना है इसको। तो कहीं कहीं आपका छोटी ई का साउंड भी निकलता है। इस तरीके से आपका ये फोनिक साउंड ए का लगभग 7 साउंड आपका हुआ। और इसी 7 साउंड पे इंग्लिश पढ़ा जाता है, लेटर ए का। और अगली वीडियो में हम आपको 2-3 लेटर का कम से कम बताने का प्रयास करेंगे। थैंक यू।